I'm Shreya. I know it's been long, like some 10 months ago I posted my last video. But yeah, so life has changed a bit. And so I just landed in Ahmedabad airport. I came here with two of my friends from college. And yeah, so I've come here for a very special reason that I'll tell you guys about soon. MICA, and this is our room that's been allotted to us. And yeah, like just do one second. It is two beds, two tables. We'll be working. And there's a lovely fairy light with let me just show you that. It's beautiful. So yeah, we'll be staying here for 3 days. And we just reached half an hour ago, and we just figured out the things, like where's the canteen, where's the store and all that. And yeah, actually we have to make a submission tomorrow, two submissions, and we can't like explore much right now, so we're just working on that. And after this, tomorrow we'll be going around the campus, and then I'll give you the campus tour. Chalo, signing off for tonight. Bye bye. Campus. This area, like, we had really nice welcome this evening. They were playing songs and dancing, and there was kind of a live band, and they were giving out Red Bulls. And that's our room. So that's the second one. That's our room. And like everyone was sitting here, we had kind of a bonfire. It was really nice. The place where we are at right now, it's called Silver Oak. Like this, it's a two-storage building, like ground floor, first floor. It's called Silver Oak, and the short form, like here, it's called Soak. So they call it the Soak building. It's a bit cold also now. I guess it's because 3 a.m. Tomorrow we have an early morning. Like we really have to wake up at. We have to be there for the competition at 9 a.m. and we just finished with our work, and I am sleepy. Hi everyone, so it's our first day here, and we just woke up and took a bath, and now we have come to the their canteen mess for breakfast. After that, we'll head out to the hall where the first competition is going on. And yeah, like it's such a big and lovely campus. It's very sunny today. Like in the morning, it was actually cold, but now it's very sunny.
हाई एवरीवन, सो अभी एक बजे है, हमारी प्रेजेंटेशन हो गई है एंड नाउ वी जस्ट हम बस अभी यहाँ पे अपने रूम आए थे थोड़ा सामान लेने एंड नाउ वी आर गोइंग बैक टू सी हाउ इज इट फॉर द रेस्ट ऑफ द टीम्स. लाइक दिस इज द होल एरिया. हाय भावना, हाउ इज इट गोइंग? इट्स गोइंग वेल, गोइंग वेरी इंटरेस्टिंग. सो वी जस्ट फिनिश्ड our presentation, yeah. As was the first one, and more now, two more days to go but yeah, vibe hai thoda, yeah. Kuch ko vibe hai. And our third partner, अभी वो हमारे लिए स्नैक्स लाने गई है. कुछ बहुत दूर है यहाँ पे, इतना बड़ा कैंपस है ना, तो मतलब हम यहाँ पे जाते हैं, तुम लेके आओ, विल सेव योर सीट. ऐसा है, चलो आई विल जस्ट नाउ गो टू द कॉन्फ्रेंस हॉल वेयर इट्स गोइंग. बाय बाय. हम अभी भी अपने हॉस्टल से आए एंड वी आर गोइंग फॉर डिनर. और उसके बाद दे एक्चुअली हैव अ स्टैंड अप कॉमेडी शो फॉर अस. वो अभी ऑडिटोरियम में है 10 बजे. एंड दिस प्लेस राइट इज सो प्रिटी, वेट लेट मी शो यू. सो इट्स डे टू हेयर एंड सो हमारे साथ थोड़ा सा वो हो गया. लाइक यस्टरडे रिमेंबर मैंने बोला था कि हम डिनर के बाद वहाँ जा रहे, वो स्टैंड अप कॉमेडियन आ रहा है. सो इज माई अनदर टीम मेंबर तुषिता. तो व्हाट कौन आ रहा था? निशांत सूरी. हाँ, तो ही केम हेयर एंड हम जा ही रहे थे, अचानक हमारे वो ग्रुप में मैसेज आया कि दिस इज़ ओनली फॉर द स्टूडेंट्स ऑफ दिस कैंपस. सो इसलिए हम गए नहीं अच्छे बच्चों की तरह. उसके बाद जाके हमने रात को जाके ऐसे घर पे देखा, लाइक स्टोरीज में हमने देखा कि देर वेर अदर पीपल जो हमारे कॉलेज के एंड दे वेर इनसाइड दैट ऑडिटोरियम. तो बस वो थोड़ा रिग्रेट हुआ कि जा सकते थे मे बी, बट ये आप क्या करें. मुझसे ज़्यादा इसको हुआ है बिकॉज शी वॉज रियली एक्साइटेड. खैर रशिदा, उसके बाद हमने क्या किया जाके? क्या उसके बाद जाके ना हमने रूम में जाके हमने यूट्यूब में देख रहे थे. हमने बोला नहीं यहाँ मिस कर दिया, बट कुछ अभी देख लेते. एंड राइट नाउ वी आर, अभी हमारा डे टू है एंड लाइक वी आज वी हैव टू कॉम्पिटिशंस टुडे. लगा है तो निशान को एक देख के भी गुस्सा आ रहा है. ये बहुत डिसअपॉइंटेड हो गई थी कल. फुटबॉल फील्ड वहाँ पर एक्चुअली तैयारियाँ चल रही है. वो कल है वे कॉन्सर्ट नाइट है एंड वन ऑफ माय फेवरेट सिंगर्स इज कमिंग एंड आई वाज जस्ट गोना सी दी प्रिपरेशंस. यू कैन सी द स्टेज इज बीइंग सेट अप and it's really very, I mean the atmosphere here is very, you know, कुछ ना कुछ होता रहता है हर कॉर्नर में, कहीं ना कहीं आपको दिखेगा, लाइक कुछ ना कुछ चलते ही रहते हैं यहाँ पे हमेशा. इट्स आवर सेकेंड डे, लेट्स सी. हम अभी कल भी हैं एंड आफ्टर आई थिंक द कॉन्सर्ट टमोरो विल गो आउट, विल लीव. लेट मी शो यू द एरिया. So this is the ground where we will be coming tomorrow. And guess what, who is coming? So Mohit, Chauhan is coming for the concert and I'm really excited. It's my first time. मैंने Mohit Chauhan का concert नहीं देखा कभी. And some of my favorite films, like, I mean,
like Rockstar is my all-time favorite, so I can't wait for him to sing some of the songs from there. There are a lot of other good songs that he has sung, and I'm really excited about tomorrow. आवाज़ आ रही होगी या नहीं पीछे. अजी हमारे यहाँ पे वो चल रहा है डीजे नाइट टाइप्स, एंड मैं भी बस कॉट में बैठी हूँ. मैं काफ़ी कूल है यहाँ पे, लाइक गिव्स अ फुल धावा वाइब्स. लाइक यहाँ पे कॉट है, फिर वो टायर वाला नहीं होता झूला जो पेड़ के साथ होता है, दैट वो है. एंड या हम अभी वही डिनर के लिए आए हैं. मेरे दोस्त ला रहे हैं, वो वहाँ पर थोड़ा वेट करना पड़ता है. एंड या आज हमारा डे टू है. कल टुडेज कल अभी था लास्ट डे है, एंड कल रात को कॉन्सर्ट भी है. या उसके बाद फिर हमें जल्दी जल्दी भागना है, लाइक हम लिटरली कॉन्सर्ट से सीधा जाएंगे. हाय तुषिता, आज डिनर बहुत जल्दी आ गया ना. कल ना ये लोग आधा घंटा एक घंटा तक वेट कर रहे थे, सेम खाना आ नहीं रहा था. हाई, सो वी हैड अवर डिनर. अभी हम यहाँ पे ना स्टॉल्स लगी थी, लाइक बुक्स है, कॉफ़ी है, टैटू है, एंड या इन दैट लाइट आई गॉट अ टैटू. आई मीन इट्स टेम्पररी, बोला दो दिन रहेगा. दिस इज माइन एंड माई फ्रेंड तुषिता, शी ऑल्सो गॉट अ टैटू. शो योर टैटू. और अभी हम जा रहे हैं जहाँ हमारा हॉस्टल है. लाइक ये भी कोई हॉस्टल है, यहाँ पे ही लिखा है, इट्स कॉल्ड चांदनी नेम से. यहाँ पे एंड दिस प्लेस इज सो ब्यूटीफुल, लाइक द कैंपस इज सेलिब्रेटिंग राइट, लाइक इट्स लिट अप. एंड हमारा लास्ट है कल, आई डोंट नो कुछ होने वाला है. We have our last competition tomorrow and we need to complete the PPT. So yeah, we are going back. बिल्कुल मन नहीं कर रहा था आने का, क्योंकि वो ग्राउंड में भी काफ़ी सही सीन है, लाइक प्रॉपर. अभी हम वी वर देयर फॉर हाफ एन आवर, वी हैड अवर डिनर, वी वर इन द ग्राउंड फॉर हाफ एन आवर एंड देन वी नीड टू कम्प्लीट अवर वर्क. सो या वी आर गोइंग बैक एंड कल तो है, सो लुकिंग फॉरवर्ड टू इट. बाय बाय. सो यहाँ पे स्टॉल्स के वहाँ पे लाइक काफ़ी सही सीन था, आई मीन लाइक बुक शॉप्स थे और बहुत सारे, 50% में मिल रहा था. एंड सो आई गॉट बुक ऑल्सो, आई वी ईच गॉट टू बुक्स. अभी हम रूम आ गए एंड अभी हमारी पैकिंग चल रही है यहाँ पे, यू कैन सी. हो गई पैकिंग तुषिता? एंड हमें अभी रात को निकलना है, लाइक आफ्टर द कॉन्सर्ट हम सीधा निकल जाएंगे. सो अभी हम सब पैक वैक करके रख रहे हैं, सब रेडी है, शाम को जाएंगे. एंड आफ्टर दैट विल जस्ट कम बैक टू अवर रूम, गेट अवर थिंग्स एंड फाइनली लीव द कैंपस. मेरा वो लास्ट लंच है द कैंटीन टुडे, हमें ना वो कूपन्स मिलते थे लाइक हम जो बाहर से आए. सो इट वॉज रियली नाइस एंड यू आर रियली गोइंग टू मिस द कैंपस एंड दिस रूम ऑल्सो. ये बाहर ना ये ग्राउंड है बहुत मज़ा. वहाँ पे कल यहाँ पे वो आई थिंक नुक्कड़ नाटक वाला कॉम्पिटिशन भी था, तो सारे वहाँ पे प्रैक्टिस कर रहे थे. हमने उनका रिहर्सल ही देखा.
It was really nice, yeah. Like just 3 days. I mean, full. कुछ ना कुछ चलता रहता है सुबह से शाम तक मतलब शाम क्या मतलब रात तक एंड द फाइनल हाईलाइट द मेन वो दैट्स वो आज रात को है लाइक आई एम रियली एक्साइटेड फॉर दैट लेट्स सी हाउ इट गोज बाय हाय गाइस सो वी जस्ट रिटर्न फ्रॉम द मोहित जॉन कॉन्सर्ट एंड इट वाज अमेजिंग कैसा लगा तुम्हें बहुत अच्छा हक करते करते ये इसका पहला कॉन्सर्ट था शी सो लकी पहला कॉन्सर्ट मोहित चौहान पहला तेरा भी इन दोनों का पहला कॉन्सर्ट था ओके अमेजिंग लाइक आई विल पुट सम ऑफ द क्लिप्स के बाद लाइक मतलब उसके बहुत सारे अच्छे गाने बट रॉकस्टार इज माय उसके बहुत सारे अच्छे गाने बट लाइक रॉकस्टार इज माय फेवरेट मूवी ऑफ ऑल टाइम एंड ही सैंग ऑल द सॉन्ग्स लाइक ऑल द 4 सॉन्ग्स जो भी मैं तुम हो एंड देन ही एंडेड विद आई थिंक लाइक कीपिंग द बेस्ट फॉर द लास्ट ही एंडेड विद नादान परिंदे एंड सदा I went crazy, like literally. So finally the MICA vlog has come to an end. It was some amazing, like the amazing 3-4 days we spent here. And I mean, it was, like it was, so yeah, it was really the experience of a lifetime. I mean, ye 3-4 din yahan pe and the concert, so yeah.